Hey there, this is Chauhan from Bonsai Hunter. Welcome back to my channel. In the workshop today, we are going to show you how to prune Chinese elm. प्रूनिंग का पहला रूल ये है कि आप पहले ब्रांच को लंबी होने दें, जितनी हो सके लंबी होने दें, उसके बाद उसे काट के प्रून करें। फ्रेंड्स, गिव गुड ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर फोर्टनाइटली, लेट द प्लांट गो फ्रीली। दिस विल हेल्प द ब्रांचेस टू थिकन रैपिडली। व्हेन द ब्रांचेस आर ओवरग्रोन, देन प्रून देम। Now let me show you how to prune the branches. As you can see, this is a mature branch and ready to prune. When we prune mature branches, we get back budding and ramification. We have got another branch which is mature and young also. This part is light in color and this part is brown. As you can see, this is dark brown woody color. So we can prune from here. We should not prune the lighter part of the branch. Again, how to prune? There are 7 to 8 sets of leaves. Cut back to 2 to 3 sets of leaves. Cut little above the leaf. In case there is die back, the new branch won't die. Friends, it is advised to cut above the leaf. This will help a new branch to grow from here below the tree. Prune आपको इस तरीके से करना है, जो आपकी लीव है उससे थोड़ा सा आप ब्रांच को छोड़ के प्रून करें। इन केस यहाँ पे डाई बैक होता है तो आपकी ये जो नई ब्रांच आने वाली है ये किल नहीं होगी, ये नहीं मरेगी। और अगर आप पास से काटते हैं तो ये ब्रांच डाईबैक हो सकती है। यहाँ पे हमें प्रूनिंग लीव्स नीचे हो तभी करनी है। अगर हम यहाँ पे प्रून करते हैं तो इससे क्या होगा, एक तो डाईबैक होगा, हो सकता है ये ब्रांच अपीयर ना हो, और ब्रांच अगर यहाँ से नई ब्रांच अपीयर होती है तो उसका डायरेक्शन इस तरीके से होगा, यानी कि वे ऊपर की तरफ जाएगी। ऊपर से जो ब्रांच आती है उससे प्लांट की जो हमारी बॉन्साई की शेप है वह बिगड़ जाती है। दोस्तों, किसी भी बॉन्साई को अच्छी शेप देने के लिए ज़रूरी होता है प्रूनिंग, और प्रूनिंग का पहला रूल है आप ब्रांचेस को जितनी हो सके लंबी होने दें। यहाँ पे हमने ब्रांचेस को फ्रीली ग्रो होने दिया है, अच्छा फर्टिलाइज़र दिया है, अब हम इसे प्रून करेंगे। So friends, that's it for today. I will be back with some more informative videos. Till then, goodbye.